नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो के मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि आग लगने की सूरत में क्या करना है अगर आपके घर में आग लग जाए तो आपके पास तकरीबन तीन मिनट होंगे कि आप खुद को और अपनी फैमिली को बाहर निकाल सकें इसके बाद आग से बचना नामुमकिन हो जाता है लिहाजा वहाँ रहने वाले हर शख्स को आग लगने की सूरत में बाहर निकलने के बेहतरीन रास्ते जानने की जरूरत है हर तीन से छह माह बाद अपने फरार के मंसूबे की मश करना यकीनी बनाए फायर एंड इमरजेंसी न्यूजीलैंड के पास फायर सेफ्टी चेक लिस्ट मौजूद हैं, जिनसे ये यकीनी बनाया जा सकता है कि आपका घर आग से महफूज रहे आप इस चेक लिस्ट को ऐसे खतरा की निशानदेही करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं जिनसे आग लग सकती है इससे पहले कि आग लगे ये यकीनी बनाए कि हर बेडरूम हॉलवे और बैठने के कमरे में स्मोक अलार्म काम कर रहे हैं और एक ऐसा प्लान तश्कील दें, जो यकीनी बनाता हो कि हर किसी को बाहर निकलने का तरीका मालूम है फायर एंड इमरजेंसी ऑनलाइन स्केप प्लानर टूल इस्तेमाल करते हुए मनसूबा बंदी करें फरार होने के कम दो रास्तों का मुतल करें और एक ऐसी महफूज जगह का फैसला करें जहाँ सब लोग इकट्ठे होंगे आग, के दौरान, आग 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 के दौरान ताकि अंदर मौजूद हर शख्स को मालूम हो जाए कि खतरा है और अगर धुआं हो तो अपने हाथों और घुटनों के बल नीचे होकर तेजी से रेंगते हुए बाहर निकल जाएं। धुआं गर्म और जहरीला होगा और अगर आप उसमें सांस लेते हैं तो ये मोहलिक हो सकता है तो याद रखें नीचे झुकें नीचे बैठें बाहर निकलें तेजी से अगर हो सके तो आग को फैलने से रोकने के लिए अपने पीछे दरवाजे बंद कर दें लेकिन अगर आप घर से बाहर नहीं निकल सकते तो जिस कमरे में आप मौजूद हैं उसका दरवाजा बंद कर दें और धुएं को अंदर आने से रोकने के लिए दरवाजे के नीचे एक तौलिया रख दे खिड़की के पास जाए और आग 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 चिल्लाए और मदद का इंतजार करें अगर खिड़की में सिक्योरिटी लॉक है या उसे खोला नहीं जा सकता तो शीशे को तोड़ने के लिए किसी करीबी शय को इस्तेमाल करने पर गौर करें फिर शीशे के टुकड़ों पर बिस्तर की चादर वगैरह डालकर जख्मी हुए बगैर वहां से निकल जाए महफूज होते ही आपको फौरी तौर पर अपने मोबाइल फोन से या अपने पड़ोसी के घर से वन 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 यानी ट्रिपल वन पर कॉल करनी चाहिए फायर एंड इमरजेंसी पर कॉल के कोई अखराज नहीं आते अपने घर का पता इंग्लिश में कहने की मश करें ताकि आप फायर फाइटर्स को बता सकें कि आग कहाँ लगी है अपनी मुतफिका मुलाकात की जगह पर इकट्ठे हों घर से महफूज फासले तक दूर होनी चाहिए जैसे आपका मेल बॉक्स और एक बार घर से बाहर आने के बाद दोबारा अंदर वापस कभी नहीं जाएं। आखिरी बात ये आने वाले फायर फाइटर्स को बताना याद रखें कि क्या आप सब लोग बात बाहर आ गए हैं या कोई लापता है आग लगने के बाद ये जरूरी है कि आप अपने तबाह शुदा घर में दाखिल ना हो मासुआ जब आपको जरूरत हो और हंगामी खदम कार ने आपको बताया हो कि वापस जाना महफूज है पानी, बिजली और गैस सप्लाई की जांच करेगा और या तो उनको मुतकते करने का इंतजाम करेगा या आपको बताएगा कि आगे क्या करना है लिहाजा अगर आप अपने घर में दाखिल नहीं हो सकते तो आपको अपनी रिहाइश का इंतजाम करने की जरूरत होगी आपको सूरत में खानदान दोस्तों या दीगर रिहाइश गाहों में रहने की जरूरत पड़ सकती है जब आपके घर को शदीद नुकसान पहुँचा अगर आपका घर नुकसान की वजह से रहने के काबिल नहीं तो घर में घुस कर लूट मार करने वालों की हौसला शकनी के लिए चीजें रख कर दाखिली रास्ते बंद कर दें आपको अपने घर को चोरी चकारी से बचाने के लिए हिफाजती पेट्रोल का बंदोबस्त करने की जरूरत पड़ सकती है आग के नतीजे में होने वाले अखराजात की रसीदें संभाल कर रखना याद रखें जैसे रिहाइश या कपड़ों का खर्चा अगर आपको अपने घर वापस आने की इजाज़त मिल जाए तो ऐसा खाना मशरूबात या दवा फेंक दें जो आग धुएं या पानी से मुतासर हुए हों टिन और जार्स को साबुन और पानी से धोएं। अगर टिन फट गया हो या जंग आलूद हो गया हो तो टिन वाला खाना ना खाएं और किसी भी ऐसे खाने को दोबारा फ्रीज ना करें जो डिफ्रॉस्ट हो गया हो खाना पकाने के बर्तनों और पैंस को डिटर्जेंट और पानी से धोएं और फिर बारीक पाउडर से मुश्तमिल क्लीनर से धोएं और पॉलिश करें। तमाम बर्की को इस्तेमाल से पहले एक क्वालिफाइड टेक्नीशियन से जांच पड़ताल करवाना जरूरी है फायर एंड इमरजेंसी न्यूजीलैंड की वेबसाइट पर इस बारे में तफसी मालूम मौजूद हैं कि अपने घर को बेहतरीन तरीके से कैसे साफ किया जाए और कैसे यकीनी बनाया जाए के इस्तेमाल से पहले तमाम चीजें महफूज हैं किसी भी हंगामी सूरत हाल के बाद सिविल डिफेंस और हंगामी खिदमत का मशवरा सुने और ऐसा कुछ ना करें जिससे आपकी हिफाजत को खतरा लाख होने का खदशा हो या आपकी इमलाक को मजीद नुकसान पहुँचने का इम्कान हो अगर हो सके तो अपने पड़ोसियों को चेक करना और दूसरों की मदद करना याद रखें खास तौर पर वो लोग जिन्हें इजाफी मदद की जरूरत हो सकती है अपनी इंश्योरेंस का बाकायदगी से जायजा लेना यकीनी बनाए आपके घर और सामान के लिए इंश्योरेंस कवर होना जरूरी है ताकि आपको किसी आफत में नुकसान पहुंचने की सूरत में आपको अपनी जिंदगी मामूल पर वापस लाने में मदद मिल सके आपके पास इंश्योरेंस ना होने की सूरत में हालात को मामूल पर लाने में ज्यादा वक्त लगेगा और इस दौरान आप और आपके घर आने के लिए मजीद मुश्किल पैदा हो सकती है अगर आपके घर को नुकसान पहुँचा है तो जितनी जल्दी मुमकिन हो अपनी इंश्योरेंस कंपनी से रबता करें अगर आप किराएदार हैं तो अपने मालिक मकान और अपने सामान की इंश्योरेंस कंपनी से रबता करें हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मज़ीद मालूम के लिए डब्ल्यू पर जाए याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खदमात से रबता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरजिम की दरख्वास्त कर सकते हैं